ये गाड़ी एक्सप्लेन नहीं कर सकता भाई जो मैं एक्सप्लेन। हेलो एवरीवन, दिस इज हयान एंड वेलकम टू माय अनदर व्लॉग। आज गोइंग टू लंदन और लंदन में मैचेस हैं यूनिवर्सिटी के लिए, वेंसडे गेम्स हैं अगेन और उसके लिए जो है ना स्टेशन पहुंचना है। बट थोड़ा सा लेट हूँ मैं उठा हूँ और सीधा मैं भागा हूँ, मतलब हार्डली मैंने मुँह धोए देखे। सो आई एम सॉरी फॉर दैट फेस। गुजारा कर लो यार, मतलब देख लो बॉय को, कोई बात नहीं है। सो आई एम जस्ट गोना गो और टीम वालों को मिलना है और मुझे थोड़ा सा तेज़ चलना है, तो बाकी ना मैं स्टेशन पहुंच के स्टोरी बताता हूँ। सी यू देयर। ऑलराइट जी, सो वी आर ऑन रूट टू लंदन नाउ। टिकट्स वगैरह ले ली हैं, पॉकेट में रखी है। अगर टिकट घूम गई तो आई एम डूम्ड लाइक बिग टाइम। सो अभी लाइक इन 15 मिनट्स वी गोना रीच टू चैम्सफोर्ड और मुतीब बैठेगा, फिर मुतीब को लेके लंदन। सीन ये हुआ है, मुतीब साहब ट्रेन से रह गए हैं। माशाल्लाह पंक्चुअलिटी पाकिस्तानी है ना, तो 10 मिनट लेट पहुंचे। इन्होंने कहा कि पापा जी की ट्रेन है तो उन्होंने हमारे लिए रोक लेनी है, तो ऐसा तो हुआ नहीं है, तो ट्रेन चल पड़ी। तो फिर बाद में इनके लिए मैं रुका, फिर हमने ट्रेन ज्वाइन की और अभी हम जो है ना लिवरपूल स्ट्रीट पहुंचे हैं एंड आगे से अब हमने ट्यूब लेनी है। सो वी हैव आवर टीममेट्स हियर, सो लाइक वी कैन टेक अ ट्यूब फ्रॉम हेयर और हमने जाना है सेंट्रल लंदन। मतलब अभी आई डोंट नो द एग्जैक्ट लोकेशन बट इट्स कॉल्ड imperial यूनिवर्सिटी। डॉक्टरों के ख़िलाफ़ आज हमारा मैच है जी, डॉक्टर्स खेलेंगे और मेडिकल स्टूडेंट्स के ख़िलाफ़ हमारा जो है ना उनकी टीम के ख़िलाफ़ है। imperial यूनिवर्सिटी इफ़ यू गूगल या जो भी करो तो आप वो सामने आ जाएगी। तो लेट्स सी कैसी टीम है, बट वी कैन गिव अवर बेस्ट। आपको मैं किसी से मिलवा तो खैर हर दफ़ा हूँ, यही किया मेरे साथ। यार कैसा लग रहा है आपको लंदन में आके? लाइक अ वाइब, इट्स अ वाइब जो मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकता। यार भाई जो मैं एक्सप्लेन करो ना, इसलिए तो तुम्हें मैं ला रहा हूँ। लंदन आके ना आपको ऐसा लगता है कि जैसे मैं जेलम से उठ के ना लाहौर चला गया। अरे फिर देख, अब मैंने इसे नहीं बताया, पीछे से लाहौर किसने खुद ही बात किया। पाकिस्तान में लाहौर एंड इट्स लाइक इंग्लैंड इट्स लंदन, इट्स ऑल अबाउट लंदन। लंदन लाहौर का जो है ना कोई 100x मल्टीप्लाई मार, फिजा ही डिफरेंट ना भाई। तो अभी इंपीरियल कॉलेज आने वाला है और उनके ख़िलाफ़ जो है ना लेट्स सी क्या करते हैं, हम कौन सा तीर मारते हैं। जो अभी तक 8 तीर मार चुके हैं हम, आज शायद 9वां तीर लग जाए हमारा। सो विश अस लक एंड टाइम टू गो फॉर मैच इनसाइड। बाकी अपडेट्स बाद में देता हूँ। बाय बाय। सो वी आर हियर इंपीरियल कॉलेज लंदन और ये इनके बॉयज़ हैं, ये हमारे बॉयज़ हैं और इनके हम खेलने आए हैं। यहाँ पे और भी एक्टिविटीज़ हो रही हैं, आई थिंक मैचेस वगैरह। सो टाइम टू चेंज एंड गेट वार्म अप। हेलो जी, वेलकम बैक। अच्छा, मुतीब अपनी एक डबल सिंगल जीत चुके हैं। हमारा एक और प्लेयर जेम्स, वो भी अपनी सिंगल जीत चुके हैं। वो अपनी दूसरी सिंगल्स खेल रहे हैं। मेरी एक डबल है, वो मैं जीत चुका हूँ और आफ्टर 5 मिनट्स आई एम गोना प्ले माई नेक्स्ट डबल्स। तो वी नीड 6 गेम, आई मीन वी आर सेफ इन 5 गेम्स एज वेल, बट वी नीड 6 गेम्स टू लाइक विन थोड़ा ग्रिप के साथ। सो फिर छठे मैच के बाद ना मैं आपको अपडेट देता हूँ। अच्छा तो मेरा नाम मुतीब सोहेलदार है, मैं कैप्टन है। सच ये जो है हयान जो है जीत गया, लेकिन चलो कोई बात नहीं। ये देखिए iPhone hands in. Just reach your hand in. On place, yeah? 3, 2, 1, Play! Woo! Just take a look of a street. It's beautiful. It's really beautiful. Let me just take a look from here. ये मैं ना जा रहा था कहीं पे और ये गाड़ी पे नज़र पड़ी, इस Lamborghini, इट्स फकिंग Lamborghini। और कौन लड़का होगा जिसको जो है ना इस गाड़ी पे क्रश नहीं होगा। फकिंग हेल, लुक एट दिस ब्यूटी। बीस्ट है, बीस्ट ये। फक, दैट्स सो कूल यार, क्रेजी यार, क्रेजी यार। जस्ट इमेजिन ये गाड़ी जो है ना, लाइक इट्स अ ड्रीम। ये V8 लैंड क्रूजर ये ठीक है, हो जाते हैं गोल पूरे। ये जो है ना, ये दुनिया में सबका गोल होता है कि यार ये जो बीस्ट है ना, इसके सबका कुछ हो। लुक एट दिस बीस्ट। That's crazy.
It's crazy, है वन ऑफ माई फ्रेंड अली अंसारी, उसके साथ मेरी बात हुई अभी, तो लकीली वो भी अभी फ्री हुआ है काम से, तो आई एम जस्ट गोना गो एट हिज प्लेस, उसके घर जाऊँगा, मिलूँगा उसको। और मेरा लाहौर से दोस्त है, इट्स बीन 2 years में उसको नहीं मिला, तो मैं और मुतीब अब उधर जा रहे हैं। वी जस्ट गोना हैंग आउट देयर फॉर अ व्हाइल, उसके बाद फिर निकलेंगे, फिर देखते हैं कि क्या करें, क्योंकि फ्री डे हम वी आर फ्री बर्ड्स टू गो एनीवेयर। ये जी मुतीब जीत के बैठा हुआ है। मेरे दोस्त की तरफ गए, हमने चाय पी, फिर हम मुतीब के दोस्त की तरफ गए, हमने खाना खाया और बहुत मज़े का था। फिर मुतीब ने मुझे मिठाई भी लेके दी। थैंक यू मुतीब। डू हैव टू पे यू? ओके थैंक यू। एंड इट्स अ बाय फॉर नाउ। और हालत बड़ी टाइट हो गई है, लाइक लुक एट माय आईज, लुक एट माय आईज। सो अब जस्ट अभी लंदन में हैं, बट वी कैन ट्रेन लाइक गेट आवर मेन ट्रेन, वो हमें कुलचेस्टर लेके जाएगी। फिर वहाँ से 10 मिनट की वॉक मेरे कैंपस के, बिकॉज आई लिव ऑन कैंपस। तो इंशाल्लाह फिर मुलाकात होती है। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।